मिथ एक है कि क्रैकलिंग जो होती है जोड़ों में वो हमारे जॉइंट डैमेज के करके होती है, तभी वो क्रैकलिंग होती है, बट ये एक मिथ है। जो क्रैकलिंग आवाज आती है हमारे जॉइंट्स के, वो हमारा फ्लूइड जो जॉइंट का होता है वो एक से दूसरी जगह पे जब मूव करता है सडनली, तब क्रैकलिंग नॉइज आती है। ये नहीं डिपिक्ट करता कि आपको आर्थराइटिस है, ये बॉडी का एक नॉर्मल फिनोमिनन है।